My name is Sankalp and I hail from Sri Ganganagar, wherein I was working in Bangalore. मुझे बैक पेन का बहुत सीरियस इश्यू हो गया मेरे सिटिंग जॉब की वजह से मोस्टली. आई हैव एनकाउंटर्ड अ कपल ऑफ एक्सीडेंट्स, मे बी इट वाज एन अंडरलाइन कंडीशन बट गारंटी नहीं है. तो बैक पेन मुझे 3 साल से था. मैंने इस 3 साल में आयुर्वेद ट्रीटमेंट से अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहा, लेकिन कुछ खास मुझे फायदा हुआ नहीं. टेम्परेरी रिलीफ यस, बट परमानेंट नहीं, कहीं पे नहीं. सेकेंडली मैंने यहीं गंगानगर में एक स्पेशलिस्ट हैं, उनसे स्पाइन स्पेशलिस्ट हैं, उनसे कंसल्ट किया तो उन्होंने बताया कि मुझे मसल स्पैज्म ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, जो मेरे बैकबोन में स्पैज्म है ऐसा बताया उन्होंने, जिसके लिए मुझे मसल रिलैक्सर्स या नर्व रिलैक्सर टाइप का कुछ दिया उन्होंने. आई डोंट थिंक इट वर्क इन लॉन्ग टर्म, मे बी फॉर अ मंथ और सो. उसके बाद बात वहीं की वहीं आ गई, दर्द वैसा का वैसा ही है. एंड ऑफ द डे आई वॉज लुकिंग फॉर chiropractors near me and I found Amandeep sir, and I was confident that none of this is going to work like the other things haven't, but trust me when I say आप यहाँ आएंगे परेशानी लेके, और इनके एक्सप्लेनेशन के बाद आपको लगेगा कि इट्स टू गुड टू बी ट्रू. ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो झूठ की बात है, ये तो कोई भी बता देगा. नहीं, कोई बता तो देगा लेकिन कोई करके नहीं देगा. आप एक बार इनसे जरूर कंसल्ट करके देखिए. आई एम प्रिटी श्योर आपने जैसा एक्सपीरियंस कहीं लिया हो नहीं लिया हो, बट यू विल बी वे बेटर, यू विल फील वे कॉन्फिडेंट. आपको लगेगा कि आपको परेशानी कभी थी ही नहीं. 3 साल का प्रॉब्लम अगर आधे घंटे की थेरेपी से अगर दूर होता है, ट्रस्ट मी इट्स वर्थ इट. एंड प्लीज by all means you can contact him, and he was really friendly and really open with all the situations and possible treatments. I'm still undergoing the same, and maybe I'll be called in for another review, but this is one of the best things, and I don't think it's done anywhere else, frankly.